नमस्कार, पंजाब इंजीनियरिंग इंदौर में आपका स्वागत है। ये हेवी ड्यूटी मक्का ग्राइंडर मशीन है। केटल फीड मशीन भी कहा जाता है इसको। पशु आहार के लिए इसमें आप सभी तरह का मटेरियल कटिंग कर सकते हैं, ग्राइंडिंग कर सकते हैं। यहाँ ऊपर इसका हापर लगेगा, हापर से मटेरियल डालना होगा आपको। आपका मटेरियल अंदर ग्राइंड होने के बाद में यहाँ से निकल जाएगा। नीचे मोटर लग जाएगी इसकी, यहाँ बेल्ट लगकर मशीन स्टार्ट हो जाएगी। इसकी ज़्यादा जानकारी के लिए डिस्प्ले के ऊपर नंबर मिल जाएंगे हमारे। इन नंबरों पर कॉन्टैक्ट करिए, आपको इसकी पूरी डिटेल भेज दी जाएगी। धन्यवाद।